Hello everyone, assalamu alaikum and jai hind. So today I start introduction of De Moivre's theorem. So aaj hum padhenge introduction De Moivre's theorem ki. Isme hum padhenge kuch important result jo ki De Moivre's theorem ke proof mein directly use hone hain, uske question jo numericals problem hai usko solved out karne ke liye bhi directly use hone hain. To jo aaj ka jo hamara lecture hai ye kafi zyada important hai. सो प्लीज़ इसको फुल देखिएगा और बीच में स्किप ना करना. अगर आपको इसके रिजल्ट के बारे में पता है, मतलब इसके इंट्रोडक्शन के बारे में पता है, तो आप इस वीडियो को स्किप करके नेक्स्ट वीडियो में जा सकते हो. अगर नहीं पता तो प्लीज़ इस वीडियो को फुल देखें, आपको आगे काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा. सो हम स्टार्ट करते हैं. पहला है हमारा पोलर कोऑर्डिनेट्स. क्या होते हैं पोलर कोऑर्डिनेट्स, हम पढ़ते हैं. लेट ओ बी अ फिक्स्ड पॉइंट and OX be a fixed straight line through it, whose positive direction is OX as shown by the arrows. O is called the pole and OX called the initial line. Let P be point in a plane through the initial line join OP, then the length OP is called the radius vector of P and is denoted by R. The angle XOP is called the vectorial angle of P and is denoted by theta. The two together taken in the particular order are called the polar coordinates of P and are denoted by R theta. So, ये क्या कह रहा है कि let O be a fixed point and OX be a straight line through it. हमने O एक fixed point let कर लिया, मान लिया, और OX be a, ये OX be a straight line through it. Okay, जो कि O से pass कर रही है एक line OX. Whose positive direction is OX? इस line की OX की जो positive direction है वो right hand side है, as shown by the arrow, जिस तरफ इसका arrow लगा है, मतलब O से लेके X की इसके direction में ये move कर रही है, इसका direction है, इसका positive direction है. O is called the pole. O को हम क्या बोलेंगे, pole, and OX is called the initial line. OX को बोलेंगे हम initial line. O को बोलेंगे pole और OX को बोलेंगे initial line. Let P be a point in a plane through the initial line join OP, then. एक हमने P point मतलब let कर लिया, मान लिया, अब ये plane है ना, अब मान लिया plane है, आप let कर सकते हैं कि XY plane है, तो P हमने एक point plane में let कर लिया. The length OP is called the radius vector of P. यहाँ पर हमने क्या किया, join OP, OP को join किया. The length OP is called the radius vector of P. इस OP जो line है इसको क्या बोलते हैं, radius vector of P, मतलब इस P point का ये radius vector है, इसको हम R से denote करते हैं, and is denoted by R, small r. The angle XOP is called the vectorial angle of P. Angle XOP is called vectorial angle of P. ये जो angle है theta, इसको बोलते हैं vectorial angle, and is denoted by theta. Okay, the two together taken in the particular order are called the polar coordinates of P. तो जब हम R और theta को एक साथ लेते हैं तो उसको बोलते हैं polar coordinates. ठीक है, एक तो पहले हमने बात करी कि the length OP is called the radius vector of P and denoted by R, और angle को हमने कहा कि vectorial angle है of P, ये P का एक vectorial angle है, उसको हम denote करें theta से. जब हम R और theta को एक साथ combine लेते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, हम इसको बोलते हैं polar coordinates of P, मतलब इस P point का polar coordinates है. R denoted by R theta, इसको हम denote करते हैं R theta से, मतलब अगर हम बात करते हैं polar coordinates की तो ये होता है R theta. ओके, इस P point के polar coordinates है. सो आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा कि हमने एक पॉइंट O लिया, एक लाइन OX ली, OX जो लाइन है ये O से पास कर रही है, इसकी जो डायरेक्शन है वो OX है, मतलब इसकी जो पॉजिटिव डायरेक्शन है वो OX के थ्रू है, मतलब राइट हैंड साइड, और जो नेगेटिव डायरेक्शन होगी वो किस साइड होगी, इसकी ओपोजिट होगी, मतलब अगर यहाँ कोई हम पॉइंट ले लेते हैं तो ये होगी इसकी नेगेटिव डायरेक्शन. हमने क्या किया, P पॉइंट ले लिया, एक प्लेन, जैसे मान लो कि ये X और Y प्लेन है, अगर इसको हम बना लेते हैं एक प्लेन, एक्स वाई प्लेन है, तो इसमें हमने एक पी पॉइंट लेट कर लिया कि पी एक पॉइंट है, और हमने ओ पी को मिलाया, और ओ पी को हमने बोला रेडियस वेक्टर ऑफ पी, मतलब इस पी पॉइंट का ये रेडियस वेक्टर है. ओके, इसको हमने आर से नोट किया, और एक्स ओ पी को हमने एक एंगल थीटा मान लिया, इसको बोलते हैं वेक्टोरियल एंगल. ओके, और जब हम आर और थीटा को कंबाइनली इसकी स्टडी करते हैं तो उसको बोलते हैं पोलर कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी, मतलब इस पॉइंट का पोलर कोऑर्डिनेट्स है, उसको हम शो करते हैं आर थीटा, इसके कोऑर्डिनेट्स है. सो आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा. अब हम आगे बढ़ते हैं. नोट वन, थीटा इज पॉजिटिव इफ इट इज मेजर्ड इन द काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन.
थीटा को हम लेंगे पॉजिटिव अगर हम इसको मेजर करेंगे काउंटर क्लॉकवाइज, मतलब काउंटर क्लॉकवाइज मतलब काउंटर कर है क्लॉकवाइज डायरेक्शन को, मतलब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अगर हम इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, मतलब जो घड़ी होती है वो कुछ ऐह चलती है ना, ऐह चलती है इस तरफ चलती है घड़ी, अगर हम इसको ओपोजिट डायरेक्शन में लेंगे इस थीटा का जो एंगल है तो वो होगा पॉजिटिव, और अगर हम इसको लेंगे नेगेटिव डायरेक्शन में लेंगे मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेंगे तो वो होगा नेगेटिव। सो थीटा इज पॉजिटिव इफ इट इज मेजर्ड इन द काउंटर क्लॉकवाइज, मतलब कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, एंड नेगेटिव इफ मेजर्ड इन द क्लॉकवाइज डायरेक्शन। सो नोट टू, आर इज पॉजिटिव इफ इट इज मेजर्ड फ्रॉम द पोल आर को अलोंग दी लाइन बाउंडिंग द वेक्टोरियल एंगल, एंड नेगेटिव इफ मेजर इन द ऑपोजिट डायरेक्शन। अब कह रहा आर का पॉजिटिव होगा जब इसको हम ओपी की दिशा में इसको मेजर करेंगे ओ से लेके पी के थ्रू, और ये नेगेटिव होगा जब इसको हम ऑपोजिट डायरेक्शन में मेजर करेंगे, तो आर क्या होगा नेगेटिव। थीटा कब होगा, जब इसको हम एंटी क्लॉकवाइज मतलब ऊपर की तरफ को, जैसे ये मैंने ये एरो का साइन शो किया है, तो अगर हम थीटा को ऐसे मेजर करते हैं तो ये होगा पॉजिटिव, अगर नीचे की तरफ को करते हैं मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करते हैं तो होता है नेगेटिव। और आर जो है अगर हम ओ से लेके पी के थ्रू इसको मेजर करते हैं तो ये होता है पॉजिटिव, और इन ऑपोजिट डायरेक्शन मतलब इसको अगर हम पी से लेके ओ की तरफ अगर हम मेजर करें तो ये होगा नेगेटिव। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। नेक्स्ट, रिलेशन बिटवीन रेक्टेंगुलर एंड पोलर कोऑर्डिनेट्स। तो हमने पीछे पढ़े रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं और पोलर कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं। तो ये होते हैं आर थीटा होते हैं हमारे होते हैं पोलर कोऑर्डिनेट्स, और मैं आपको बात बताना चाहूँ, मैंने यहाँ पर नहीं बताया कि रेक्टेंगुलर जो कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं। अगर हम कहते हैं एक्स वाई, ओके, जैसे कि ये एक्स वाई है, तो अगर ये पॉइंट पी है, अगर मैं इसको ज्वाइन करके और अगर इसको मैं इसके पोलर कोऑर्डिनेट शो ना करूं तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे वो क्या होंगे, एक्स वाई, इसको बोलते हैं रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स या कार्टीजियन कोऑर्डिनेट्स, मतलब एक कार्टीजियन प्लेन है एक्स वाई, इट इज़ अ कार्टीजियन प्लेन। अगर एक पॉइंट पी लिया, इसको हमने इससे मिलाया कि वो पॉइंट और से इसको पॉइंट पी है, तो इसके जो कोऑर्डिनेट्स होंगे पी के वो होंगे एक्स वाई, एंड दिस कोऑर्डिनेट्स इज कॉल्ड कार्टीजियन कोऑर्डिनेट्स या फिर रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स। और जो पोलर कोऑर्डिनेट्स है वो मैंने आपको बता दिया है आर थीटा, और जो कार्टीजियन कोऑर्डिनेट्स होते हैं रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स वो होते हैं एक्स वाई। कार्टीजियन कोऑर्डिनेट्स एक्स वाई एंड पोलर कोऑर्डिनेट्स आर थीटा। सो हमने रिलेशन इसमें फाइंड करना है, रिलेशन बिटवीन रेक्टेंगुलर एंड पोलर कोऑर्डिनेट्स। तो यहाँ पर मैंने एक ग्राफ बनाया है, डायग्राम बनाया है, मैंने एक पॉइंट पी लिया जैसे कि सेम पीछे था, आर लिया, थीटा लिया, जो पीछे पूरे डायग्राम में दिखाया हुआ है। अब इसमें हमने क्या करना है कि पी से हमने एक परपेंडिकुलर लिया पी एम जो कि एक्स डैश ओ एक्स के ऊपर है, तो इसको पढ़ते हैं लेट एक्स वाई बी द कार्टीजन कोऑर्डिनेट्स। हमने लेट किया कि जो एक्स वाई वो कार्टीजन कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी है, इस पी पॉइंट के कार्टीजन कोऑर्डिनेट्स है एक्स वाई, एंड आर थीटा बी दी पोलर कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी, और जो आर थीटा जैसे कि हमने पीछे शो किया वो क्या है पोलर कोऑर्डिनेट्स, ये हमने लेट कर लिया। टू एक्सप्रेस एस एंड वाई इन टर्म्स ऑफ आर एंड थीटा। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स एंड वाई जो कार्टीजन कोऑर्डिनेट्स है उसको हम आर थीटा में एक्सप्रेस करेंगे। तो फ्रॉम पी ड्रॉ पी एम परपेंडिकुलर टू एक्स डैश ओ एक्स, तो हम पी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं पी एम ऑन एक्स डैश ओ एक्स लाइन के ऊपर। सो ओ एम ओ पी, ओ एम अपॉन ओ पी, ओ एम अपॉन ओ पी, ये क्या होता है कॉस थीटा। जैसे आपने पढ़ा है कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले, तो जो कॉस थीटा क्या होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये हमारा क्या है बेस है, और ये है हाइपोटेन्यूज, और ये है परपेंडिकुलर। तो ओ एम अपॉन ओ पी बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ओ एम अपॉन ओ पी इक्वल टू कॉस थीटा, इसके फॉर्मूले थ्रू आ गया, ओके। और ओ एम की वैल्यू हमारी क्या है, जो ओ एम है हमारा अलोंग एक्स एक्सिस है, तो उसको हम लेते हैं एक्स ले लेते हैं, ओके, क्योंकि ये एक्स एक्सिस के अलोंग है ओ एम, तो उसको लेते हमने ले लिया एक्स, तो ले लिया स्मॉल एक्स, ओके। उसके बाद क्या है ओ पी हमारा क्या है आर हमने लिया हुआ था, तो ओ पी क्या है हमारा आर है, तो कोस थीटा। और ये पी एम है जो हमारा स्टूडेंट, ये हमारा पैरेलल टू क्या है वाई एक्सिस है, तो इसको हम ले लेते हैं स्मॉल वाई, ठीक है। हमने ओ एम लिया स्मॉल एक्स, ठीक है, ओ एम लिया हमने स्मॉल एक्स, और पी एम लिया हमने स्मॉल वाई, या एम पी कह लो या पी एम कह लो एक ही बात है, क्योंकि जो पी एम या एम पी है ये पैरेलल है वाई एक्सिस के, सो हमने इसको ले लिया स्मॉल वाई, ओके। तो ओ एम हमारा है स्मॉल एक्स, और ओ पी हमारा है आर इक्वल टू कॉस थीटा, इतना को समझ आ गया होगा। यहाँ से हम एक्स की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, आर को यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करो वहाँ ले जाओ,
दूसरी तरफ ले जाओ इक्वल के, तो ये क्या बन जाएगा हमारा स्टूडेंट, x इक्वल टू r cos थीटा। अब सिमिलरली ये तो हमारा फाइंड आ गया कि x की हमने वैल्यू फाइंड कर ली कि x इक्वल टू r cos थीटा। और हमारा बाकी क्या रह गया, अब हमारा बाकी रह गया y। तो y को हम कैसे फाइंड करेंगे, यहाँ पर है एम पी अपॉन ओ पी। तो एम पी क्या है हमारा, एम पी अपॉन ओ पी। एम पी हमने कहा है कि y है, क्योंकि एम पी हमने इसलिए लिया, देखो क्या होता है, पंडित बलि प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले। तो पी अपॉन एच क्या होता है, साइन थीटा। तो एम पी अपॉन ओ पी मतलब परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो ये क्या होता है हमारा, एम पी अपॉन ओ पी इक्वल टू साइन थीटा। एम पी की वैल्यू हमारी क्या थी, वाई है, और ओ पी की वैल्यू आर है। तो वाई की वैल्यू यहाँ से हमने फाइंड कर ली। तो यहाँ से हमने फाइंड कर लिया कि एक्स इक्वल टू आर कोस थीटा है एंड वाई इक्वल टू आर साइन थीटा है। इस चीज़ को आपने याद रखना है, इस चीज़ को आपने अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि आगे ये चीज़ें यूज़ होंगी डायरेक्टली, तो आपको इन चीज़ों को ध्यान में रखना है। अब है उल्टा करेंगे, टू एक्सप्रेस आर एंड थीटा इन टर्म्स ऑफ एक्स एंड वाई। अब आर एंड थीटा को इन टर्म्स ऑफ एक्स एंड वाई हम एक्सप्रेस करेंगे। तो हमने ऊपर क्या फाइंड किया, एक्स इक्वल टू आर कोस थीटा एंड y इक्वल टू आर साइन थीटा, जो हमने यहां पर फाइंड किया। ओके, इसका 1 एंड 2 को स्क्वेयरिंग एंड एडिंग करेंगे, 1 एंड 2 वी गेट। तो इसकी स्क्वेयरिंग और एडिंग करेंगे, मतलब इसका स्क्वेयर और दोनों को ऐड कर लिया, तो हो गया। पहले हम करते हैं लेफ्ट हैंड साइड, तो एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर, तो बन गया एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर। यहाँ पर आर कॉमन है, तो हमने आर बाहर निकाल लिया कॉमन, ये बन गया आर स्क्वेयर और ब्रैकेट में कोस स्क्वेयर थीटा एंड प्लस साइन स्क्वेयर थीटा। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। और यू नो कि कोस स्क्वेयर थीटा प्लस साइन स्क्वेयर थीटा क्या होता है, इक्वल टू 1 होता है। तो आर स्क्वेयर इक्वल टू 1 इक्वल टू आर स्क्वेयर। तो एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर की वैल्यू क्या आ गई, आर स्क्वेयर। ओके, आगे देखते हैं हम, आर स्क्वेयर इक्वल टू एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर। और आर ये जो हमारा स्क्वेयर है, दोनों तरफ अगर हम इसका अंडर रूट करते हैं, तो ये हमारा बन जाएगा आर इक्वल टू अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। तो हमारे पास आर की वैल्यू भी आ गई। अब हमारी बाकी रहती है थीटा की वैल्यू। सो डिवाइडेड 2 बाय 1 वी गेट। अब 2 को 1 के साथ हमने डिवाइड करना है, मतलब 2 को ऊपर रखना है और 1 को नीचे रखना है, और हमने डिवाइड करना है। तो 2 को 1 के साथ हमने डिवाइड करना है। 2 क्या है हमारा, वाई इक्वल टू आर साइन थीटा, और 1 क्या है हमारा, एक्स इक्वल टू आर कोस थीटा। तो डिवाइड किया वाई अपॉन एक्स, मतलब लेफ्ट हैंड साइड डिवाइड किया और राइट हैंड साइड डिवाइड किया। तो ये आर से या आर सेम है, तो कैंसिल हो जाएगा। वाई अपॉन एक्स इक्वल टू साइन अपॉन कोस थीटा क्या होता है, टेन थीटा। यू नो सो टेन थीटा इक्वल टू वाई अपॉन एक्स। थीटा यहीं रखा, टेन इनवर्स को वहाँ भेज दिया, तो बन गया टेन को वहाँ भेज दिया, तो बन गया टेन इनवर्स। तो बन गया थीटा इक्वल टू टेन इनवर्स वाई अपॉन एक्स। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। तो यहाँ से हमने फाइंड कर लिया कि आर इक्वल टू अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर एंड थीटा इक्वल टू टेन इनवर्स वाई अपॉन एक्स। तो ये भी जो हमारा रिलेशन है, आपने जो रिजल्ट है आपने ध्यान में रखना है। ये एक तो एक्स वाई वाला ध्यान में रखना है आपको, और ये एक आर और थीटा वाला ध्यान में रखना है कि एक्स वाई हमारा क्या था, एक्स था हमारा आर कोस थीटा, वाई था आर साइन थीटा, एंड एक्चुअली एक्स था आर कोस थीटा एंड वाई था आर साइन थीटा। और यहाँ पर r है वो है अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर एंड थीटा इक्वल टू टेन इनवर्स वाई अपॉन एक्स। या मैंने आपको इसका प्रूफ दिखा दिया है। सो आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। सो नाउ स्टूडेंट, हम पढ़ते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर। स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर, तो इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म करते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर की। प्रूफ डेट एवरी कॉम्प्लेक्स नंबर z इक्वल टू एक्स प्लस आयोटा वाई कैन ऑलवेज बी पुट इन द फॉर्म r इक्वल आर ब्रैकेट में कोस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा, वेयर आर एंड थीटा आर रियल क्वांटिटीज। ओके, तो लेट एक्स प्लस आयोटा वाई इक्वल टू आर ब्रैकेट में कोस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा। इसको हमने लेट किया, अंदर इसको मल्टीप्लाई करेंगे आर को, तो क्या बन जाएगा, एक्स प्लस आयोटा वाई इक्वल टू आर कोस थीटा प्लस आयोटा आर साइन थीटा। ये रिलेशन है, आपको चलेगा, इसका रिजल्ट आपने ध्यान में रखना है। सो इक्वेटिंग रियल एंड इमेजिनरी पार्ट, तो इसमें हमने रियल और इमेजिनरी पार्ट हमने इक्वेट करना है। तो ये जहाँ पर आयोटा लगा है, ये वाला पोर्शन वाई के साथ, ये हमारा इमेजिनरी पार्ट है, और जो विदाउट आयोटा वाला है एक्स, ये हमारा है रियल पार्ट। तो जो रियल पार्ट हमारा क्या है, एक्स इक्वल टू आर कोस थीटा, और हमारा इमेजिनरी पार्ट क्या है, वाई इक्वल टू आर साइन थीटा। स्क्वेयरिंग एंड एडिंग 1 एंड 2, इसको हमने स्क्वेयर एडिंग किया, जैसे पीछे हमने किया था, तो आर की हमारी वैल्यू आ गई अंडर रूट एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर। सो स्टूडेंट फ्रॉम 1, इस 1 से हमारा क्या आ गया, अगर हमने r को यहाँ पर नीचे भेज दिया, तो क्या बन जाएगा, x पॉन r, r की हमने वैल्यू फाइंड करी है, तो बन जाएगा cos थीटा इक्वल टू x पॉन अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, एंड फ्रॉम 2 से हमारा क्या बन गया, साइन थीटा इक्वल टू y अपॉन r, r की वैल्यू पुट करी, तो बन जाएगा y अपॉन अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। ये दो रिलेशन भी आपने ध्यान में रखने हैं। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। ये ईजी है, कोई हार्ड नहीं है, तो इसलिए मैं इसको
तेज़ी काफ़ी फास्टली करा रहा हूँ कि आपको टाइम भी बच जाए और ये वीडियो ज़्यादा लंबा भी ना हो, आपको समझ आ जाए। सो आगे बढ़ते हैं। तो नोट वन, कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा इज जनरली रिटन एज सिस थीटा। तो हमने जो पीछे पढ़ा है स्टूडेंट कि आर ब्रैकेट में कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा, तो आपको ये चीज़ काफ़ी ध्यान में रखनी है कि कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा को हम सिस थीटा भी कहते हैं। एंड जी इक्वल टू आर कॉस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा इज कॉल्ड मॉडुलस एम्पलीट्यूड फॉर्म। इसको क्या बोलते हैं? मॉडुलस एम्पलीट्यूड फॉर्म। तो ये क्वेश्चन आते हैं कि आपको z गिवन होगा, इसकी मॉडुलस एम्पलीट्यूड फॉर्म फाइंड करें। तो z कुछ भी हो सकता है, उसमें z कैसा हो सकता है, ऐसे कि 3 माइनस आयोटा, 4 आयोटा, 3 प्लस 3 आयोटा। तो ये हमारा z एक्चुअली हमें गिवन होगा, इसको हमने मॉडुलस एम्पलीट्यूड फॉर्म में हमने कन्वर्ट करना होगा। तो ये हमें नाम ध्यान में रखना चाहिए कि इसको बोलते हैं मॉडुलस एम्पलीट्यूड फॉर्म। z इक्वल टू r cos थीटा प्लस आयोटा sin थीटा को क्या बोलते हैं? मॉडुलस एम्पलीट्यूड फॉर्म। एंड थीटा इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड। और कई क्वेश्चन में ये भी आता है फाइंड कि एम्पलीट्यूड फाइंड करें, तो हमें समझ आना है कि हमें थीटा फाइंड करना है। एम्पलीट्यूड फाइंड करना है तो हमें क्या फाइंड करना है? थीटा फाइंड करना। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। तो थीटा को क्या बोलते हैं? एम्पलीट्यूड। और कुछ इंपॉर्टेंट और रिलेशन है जिसको आगे डायरेक्टली यूज होंगे क्वेश्चन में, तो इसको हमने देखना है कि 1 अपॉन सिस थीटा इक्वल टू सिस ब्रैकेट में माइनस थीटा, एंड सिस थीटा 1 इंटू सिस थीटा 2 इक्वल टू सिस ब्रैकेट में थीटा 1 प्लस थीटा 2, एंड सिस थीटा 1 अपॉन सिस थीटा 2 इक्वल टू सिस थीटा 1 माइनस थीटा 2। सो इसको आगे हम प्रूफ देखते हैं कि कैसे है रिलेशन। ये रिलेशन आपको याद रखने हैं, दिमाग में रखना है, तब ये आगे डायरेक्टली यूज होंगे। सो पहला जो हमारा रिलेशन है स्टूडेंट, वो क्या है? 1 अपॉन सिस थीटा इक्वल टू सिस माइनस थीटा टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड। तो इसका हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया 1 अपॉन सिस थीटा। तो हमने पीछे भी देखा कि कोस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा को क्या बोलते हैं? सिस थीटा। तो यहाँ पर हमने ये पुट किया कि 1 अपॉन सिस थीटा जो इसका डिनोमिनेटर है, हमने पुट किया कोस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा। ये हमने क्या इसको रैशनलाइज किया, मतलब कोस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा इनटू कोस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा अपॉन कोस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा। अपर और लोअर हमने इसका मल्टीप्लाई किया, कोस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा इसको बोलते हैं रैशनलाइज, आपको पता ही होगा। सो इसको हमने मल्टीप्लाई किया 1 के साथ, इसको मल्टीप्लाई किया तो बन जाएगा कोस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा। नीचे हमने किया तो ये बन जाएगा फॉर्मूले से कि ए प्लस बी और ए माइनस बी का जो हमारा मल्टीपल होता है, जो फॉर्मूला है उससे बन जाएगा कोस इसके, या फिर डायरेक्टली इसको आप मल्टीप्लाई करें या फॉर्मूला लगा ले तो इसका ये बन जाएगा कोस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा। यहाँ पर क्या है, हमने इसको मल्टीप्लाई किया तो यहाँ बन जाएगा कोस स्क्वायर थीटा माइनस आयोटा साइन आयोटा स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा। तो जो आयोटा स्क्वायर होता है, क्योंकि आपको पता होगा फॉर्मूला ए प्लस बी, यहाँ पर था ए माइनस बी एंड ए प्लस बी इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। तो यही फॉर्मूला हमने यहाँ पर लगाया ए प्लस बी ए माइनस बी, तो कोस स्क्वायर थीटा माइनस आयोटा स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, और आयोटा स्क्वायर होता है हमारा माइनस वन। तो यहाँ पर हमने माइनस वन पुट किया तो माइनस माइनस प्लस, तो बन जाएगा कोस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा। और वी एंड यू नो कि कोस स्क्वायर थीटा एंड प्लस कोस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा होता है 1 के इक्वल, हमने जो ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा हुआ है। तो ये जो डिनोमिनेटर बन जाएगा 1, ऊपर तो ये रह जाएगा सेम, और कोस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा तो ये बन जाएगा सिस माइनस थीटा इक्वल टू राइट हैंड साइड। तो हमने ये प्रूव कर लिया, इसलिए बना क्योंकि स्टूडेंट जो कोस माइनस थीटा होता है, देखें ये क्या बना, देखो हमने क्या पढ़ा था कि कोस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा इज इक्वल टू सिस थीटा। सो कोस माइनस थीटा प्लस आयोटा साइन माइनस थीटा इक्वल टू सिस माइनस थीटा, मतलब जहां पर थीटा वहां माइनस आएगा। लेकिन हमने यही पढ़ा हुआ है कि कोस माइनस थीटा इक्वल टू कोस थीटा इक्वल होता है, और साइन माइनस थीटा इक्वल टू होता है माइनस साइन थीटा। तो जब हमने इसको ओपन किया, ठीक है, मल्टीप्लाई किया, तो ये हमारा क्या बन गया? कोस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा। तो ये जो साइन के साथ जो माइनस होता है एंगल में, वो तो बाहर आ जाता है, लेकिन कोस थीटा वाला होता है वो पॉजिटिव ही रहता है। तो इसलिए हम लिखा कोस थीटा माइनस आयोटा साइन थीटा इक्वल टू सिस माइनस थीटा इक्वल टू राइट हैंड साइड। आई होप कि आपको इतना समझ आ गया होगा। तो नेक्स्ट करते हैं स्टूडेंट, नेक्स्ट हमारा क्या है? सिस थीटा 1 इंटू सिस थीटा 2 इक्वल टू सिस थीटा 1 प्लस सिस थीटा 1 प्लस थीटा 2। सो टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड, इसको हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया सिस थीटा 1 सिस थीटा 2, सेम वही फॉर्मूला लगाया कोस थीटा 1 प्लस आयोटा साइन थीटा, ये बन गया सिस थीटा 1, एंड कोस थीटा 2 प्लस आयोटा साइन थीटा ये बन गया सिस थीटा 2। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा ये रिलेशन बन जाएगा। और जो हमारा ये रिलेशन स्टूडेंट बनेगा, इसको हम आगे पढ़ेंगे तो ये बन जाएगा कोस थीटा 1 प्लस थीटा 2 प्लस आयोटा साइन थीटा 1 प्लस थीटा 2। हमने डायरेक्टली मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है। तो ऐसे हमने बार बार करना, तो हमारा ये रिलेशन बनेगा, उसके बाद ये बनेगा। और अगर थीटा जो उसका है, ये क्या बन जाएगा? सिस थीटा 1 प्लस थीटा 2, वो समझ आ गया होगा। तो इक्वल टू राइट हैंड साइड। तो सो क्योंकि कोस ए प्लस बी, अभी कैसा बना कि हमारा जो ये जो फॉर्मूला कैसे बना,
cos theta 1 plus theta 2, क्योंकि हमें हमने ट्रिग्नोमेट्री में पढ़ा है कि cos a plus b equal to cos a into cos b minus sin a into sin b, और sin a plus b sin a into cos b plus cos a into sin b. तो यहाँ से हमें ये बन गया कि इसका जब मल्टीप्लाई करेंगे तो बन जाएगा cos a into cos b plus a. यहाँ पर क्या है, आयोटा स्क्वायर है, आयोटा स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, तो प्लस माइनस वन यहाँ बन जाएगा माइनस वन. कोज ए इंटू कोज बी माइनस साइन ए इंटू साइन बी, वो क्या बन जाएगा, कोज ए प्लस बी. तो यहाँ पर लिख दिया हमने कोज ए प्लस बी. सो आयोटा यहाँ लगाया, साइन ए इंटू कोज बी, कोज ए इंटू साइन बी क्या बन जाएगा, साइन ए प्लस बी. सो यहाँ पर बन गया, और ये क्या बन गया, सिस ए प्लस बी, मतलब सिस थीटा वन प्लस थीटा टू इक्वल टू राइट हैंड साइड. आई होप कि आपको समझ आ गया होगा. सो आगे बढ़ते हैं. जो हमारा लास्ट है, जो हमारा रिलेशन, वो क्या है, सिस थीटा वन अपॉन सिस थीटा टू इक्वल टू सिस थीटा वन माइनस थीटा टू. ओके, अब क्या माइनस वाला है, हमने प्रूव करना है. तो टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड, ये क्या है, सिस थीटा वन, सेम आ जाएगा कोस थीटा वन प्लस आयोटा साइन थीटा वन, एंड सिस थीटा टू कोस थीटा टू प्लस आयोटा साइन थीटा टू. ये हमने क्या रैशनलाइज करना है, रैशनल करेंगे मतलब अपर मतलब न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में हम मल्टीप्लाई करेंगे कोस थीटा टू माइनस आयोटा साइन थीटा टू का. तो ये क्या बन जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे दोनों को तो बन जाएगा कोस थीटा वन इंटू कोस थीटा टू प्लस साइन थीटा वन इंटू साइन थीटा टू प्लस आयोटा साइन थीटा वन इंटू कोस थीटा टू माइनस कोस थीटा वन इंटू साइन थीटा टू. और नीचे क्या बन जाएगा, ये क्या है हमारा, ये बन गया ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्मूला बन गया. सो ये बन जाएगा कोस स्क्वायर थीटा टू प्लस साइंस स्क्वायर थीटा टू. आपको पता है कि कोस स्क्वायर थीटा टू प्लस साइंस स्क्वायर थीटा टू क्या बन जाएगा, वन के इक्वल होता है. तो ऊपर हमारा क्या बन जाएगा स्टूडेंट, ये हमारा फॉर्मूला बन गया. फॉर्मूला कौन सा बन गया ट्रिग्नोमेट्री का, कि कोस ए माइनस बी इक्वल टू कोस ए इंटू कोस बी प्लस साइन ए इंटू साइन बी, एंड साइन ए माइनस बी इक्वल टू साइन ए इंटू कोस बी माइनस कोस ए इंटू साइन बी. सो कोस ए इंटू कोस बी प्लस साइन ए इंटू साइन बी, बीच में प्लस का साइन है, तो ये क्या बन जाएगा, कोस a माइनस बी मतलब थीटा वन माइनस थीटा टू, और साइन a इंटू साइन बी माइनस कोज a इंटू कोज a इंटू साइन बी, बीच में साइन है माइनस का, तो बन जाएगा साइन a माइनस बी. और ये क्या बन जाएगा, सिस थीटा वन माइनस थीटा टू इक्वल टू राइट हैंड साइड. सो आपको इस क्वेश्चन समझ आ गया होगा आई होप. और इसको एक बार हम दोबारा देख लेते हैं कि हमने क्या क्या किया स्टूडेंट, शुरुआत से देखते हैं. सो सबसे पहले हमने पढ़ा पोलर कोऑर्डिनेट्स पढ़ा, इसमें हमने पढ़ा कि जो O होता है हमने इसको पोल माना, और ओ एक्स को एक लाइन माना जिसको बोलते हैं इनिशियल लाइन, और इसकी जो पॉजिटिव डायरेक्शन है वो है ओ एक्स की डायरेक्शन में, ठीक है. और हमने एक पी पॉइंट लिया जो प्लेन में लिया, मान लो एक एक्स वाई प्लेन है, हमने पी पॉइंट लिया, ओ पी को मिलाया, इसको बोलते हैं रेडियस वेक्टर, आर इसको हमने आर का नाम दिया, और ये जो हमारा थीटा है इसको बोलते हैं वेक्टोरियल एंगल, इसको हमने थीटा का नाम दिया. तो ये जो थीटा है ये पॉजिटिव होगा जब इसको हम एंटी क्लॉकवाइज मेजर करेंगे, और ये नेगेटिव तब होगा जब इसको हम क्लॉकवाइज मेजर करेंगे. और OP जो हम डायरेक्शन है इस लाइन की, जो ये पॉजिटिव होगा जब हम इसको R को मेजर करेंगे OP की डायरेक्शन में, अगर ओपोजिट डायरेक्शन मेजर करेंगे तो ये होगा नेगेटिव होगा. आपको इतना समझ आ गया होगा. आगे हमने क्या पढ़ा स्टूडेंट, कि रिलेशन पढ़ा रेक्टेंगुलर एंड पोलर कोऑर्डिनेट्स का, कि जो रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं, तो उसको बोलते हैं कार्टिजन कोऑर्डिनेट्स भी, मैंने जैसे आपको पीछे समझाया था, इसको एक्स वाई भी कहते हैं रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स को, या फिर उसको बोलते हैं कार्टिजन कोऑर्डिनेट्स, और पोलर कोऑर्डिनेट्स को बोलते हैं हम आर थीटा. सो टू एक्सप्रेस एक्स वाई को हमने आर थीटा की फॉर्म में एक्सप्रेस किया, तो इसको हमने सेम वही फॉर्मूला पंडित बद्री प्रसाद हरर बोले सुना चाहें तो लेके हम लगा के इसको हमने प्रूव कर दिया. तो इसका बन गया हमारा x इक्वल टू आर कोस थीटा और y इक्वल टू आर साइन थीटा. सिमिलरली हमने आगे आर थीटा को x एंड y की फॉर्म में एक्सप्रेस करना है, रिप्रेजेंट करना है. तो यहाँ पर हमने वही फॉर्मूला लगाना है कि x इक्वल टू आर कोस थीटा, y इक्वल टू आर साइन थीटा. 1 एंड 2 को हमने स्क्वेयरिंग एड किया बोथ साइड, लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड, तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर एंड सो सो, तो ये बन जाएगा आर स्क्वायर. तो आगे हमारा बन गया आर स्क्वायर इक्वल टू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, आर की वैल्यू आगे अंडर रूट एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. तो यहाँ पर हम निकाल लेंगे 2 को हम 1 का डिवाइड करेंगे, मतलब 1 होगा हमारा डिनोमिनेटर होगा जो हमने पिछले रिलेशन था, और 2 होगा हमारा न्यूमिनेटर होगा. वाई अपॉन एक्स इक्वल टू आर साइन थीटा अपॉन आर कोस थीटा, आर से आर कैंसिल, तो बन जाएगा वाई अपॉन एक्स इक्वल टू टैन थीटा. यहाँ से हम थीटा की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं टैन इनवर्स वाई अपॉन एक्स. तो यहाँ पर हमने आर और थीटा की वैल्यू फाइंड कर ली. आगे हम पढ़ते हैं स्टूडेंट स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ अ कॉम्प्लेक्स नंबर. तो हमने स्टैंडर्ड फॉर्म करनी, हमने लेट करना है कि एक्स प्लस आयोटा वाई इक्वल टू आर कोस थीटा प्लस आयोटा साइन थीटा. अब इसको हमने आर को अंदर मल्टीप्लाई किया, तो ये क्या बन जाएगा, आर कोस थीटा प्लस आयोटा आर साइन थीटा, इक्वेटिंग रियल एंड इमेजिनरी पार्ट्स. तो x इक्वल टू आर कोस थीटा एंड y इक्वल टू आर साइन थीटा, स्क्वेयरिंग एडिंग 1 एंड 2, तो ये हमारा r की वैल्यू हो जाएगी, और cos थीटा हम इससे फाइंड करेंगे इक्वेशन नंबर 1 से, और sin थीटा हम फाइंड करेंगे इक्वेशन नंबर 2 से. सो स्टूडेंट
आगे हम पढ़ते हैं कि cos theta plus iota sin theta is generally written as sis theta, तो मतलब cos theta plus iota sin theta को हम लिखते हैं sis theta भी लिखते हैं, और z equal to r cos theta plus iota sin theta is called modulus amplitude form, okay? So theta is called amplitude, मतलब amplitude अगर हमने question में given है कि amplitude find करें तो आपको चल जाना पता चल जाएगा कि हमने theta find करना है। कुछ important result है student हमारे कि 1 upon sis theta equal to sis minus theta and sis theta 1 into sis theta 2 equal to sis theta 1 plus theta 2 and sis theta 1 upon sis theta 2 equal to sis theta 1 minus sis theta 2। इसकी हमने प्रूफ किए स्टूडेंट, तो वो काफ़ी ईजी हैं और आई होप कि आपको इतने समझ आ गए होंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ इंट्रोडक्शन के क्वेश्चन के साथ कि आपका ये जो टॉपिक है और ज़्यादा आपकी ग्रिप इसमें बन जाए और ज़्यादा काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाए। सो तब तक अपना ख्याल रखना, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।